फ्रेंड्स, जब भी हम साउंड रिकॉर्ड करते हैं, चाहे कितना भी एक्सपेंसिव माइक क्यों ना यूज़ करें, एक प्रॉब्लम सब में कॉमन रहती है। हमिंग साउंड या बैकग्राउंड नॉइस का हमारे वॉइस के साथ रिकॉर्ड हो जाना। इस वीडियो में हमें एक सिंपल माइक और एक फेमस सॉफ्टवेयर की यूज़ से ये हमिंग साउंड को रिमूव करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शशि और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल गैजेट फ्रीक। बने रहिए हमारे साथ आगे की वीडियो में प्रोसीजर देखने के लिए। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है माइक यूसेज एंड साउंड एडिटिंग। फ्रेंड्स, ये सिंपल सा लेवलियर माइक है जो 100 से 200 में मिल जाता है। हालांकि रोड का 5000 तक का आता है, लेकिन उतनी महंगी माइक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हालांकि प्रोफेशनल वो यूज़ करते हैं, लेकिन हमारे लिए ये काफ़ी है, सफिशिएंट है। ये जो स्पंज है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें लगता है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको रिमूव कर देना चाहिए, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो साउंड को परफेक्टली एनहांस करता है। और एक 3.5 mm जैक होता है जो काफ़ी है हमारा रिकॉर्डिंग के लिए। सो ये सिंपल सा स्ट्रक्चर 100 से 200 रुपीज़ में मिल जाएगा। हमारे लैपटॉप में दो पोर्ट्स होते हैं, एक साउंड के लिए मतलब माइक के लिए एंड एक ऑडियो आउटपुट यानी कि हेडफोन के लिए। सो जो यूएसबी के सामने है वो है माइक के लिए और जो उधर है वो हेडफोन के लिए। सो हमें माइक वाले पोर्ट में इंसर्ट करना है, प्रॉपर्ली इंसर्ट कर देना है और ये ख़त्म। और वो जो साइड वाला पोर्ट है वो हेडफोन के लिए है। सो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक बेसिक सेटिंग करते हैं। ये साउंड वाले ऑप्शन में जाएंगे और वहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक एंड रिकॉर्डिंग डिवाइस। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक काम करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारा जो बाय डिफ़ॉल्ट माइक है उसको डिसेबल कर देना, ताकि इससे क्या होगा कि हमारा रिकॉर्डिंग परफेक्ट होगा। जैसे मैंने यहाँ पे डिसेबल करके रखा है। अब मैं अपना माइक प्लग करता हूँ। मैं जैसे ही माइक प्लग करूँगा वहाँ पे एक ग्रीन सिग्नल आ जाएगा, ये देखिए जैसे आप देख सकते हैं वीडियो में। और इसको मैं डिसेबल करके रखा है फॉर सिंप्लिसिटी, कि मुझे कन्फ्यूजन ना हो बाद में। अब मैं क्या करता हूँ, इसको मैं प्रॉपर्टीज़ पे जाता हूँ, राइट क्लिक पे जाऊँगा और प्रॉपर्टीज़ पे जाऊँगा और इसका मैं लिसन और लेवल ऑप्शन देखूंगा। लेवल में क्या करना है, मुझे माइक्रो बूस्ट को 0 रखना है एंड माइक्रोफोन साउंड को 100 रखना है। आप कम कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूंगा कि 100% पे रखें ताकि आपको बेस्ट रिजल्ट मिले। एंड क्लिक ओके। अब क्या करना है, मुझे एक ऐप डाउनलोड करना है जिसका नाम है ऑडेसिटी, जो काफ़ी यूट्यूबर यूज़ करते हैं। आप भी चाहे तो यूज़ कर सकते हो, और ये फ्री सॉफ्टवेयर है। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ओके, ये काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है एंड फ्री है। सो ऑडेसिटी में खोलने के बाद आपको करना क्या है, रिकॉर्डिंग। और अपना चाहे तो एडिट भी कर सकते हैं, लेकिन वो वेव फॉर्मेट में होना चाहिए। सबसे पहले मुझे क्या करना है, ये रेड बटन क्लिक करना है और ये साउंड रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ स्ट्रेट लाइन की जगह एक हमिंग टाइप का साउंड, छोटा सा वाइब्रेशन आ रहा है। ये जो साउंड है ये हमारा नॉइज़ है। यही नॉइज़ को हमको रिमूव करना है। अभी मैं एक सिंपल सा वॉइस नोट रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिसका मैं दोनों का सैंपल आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगा कि नॉइज़ रिमूव करने से पहले ये साउंड कैसा था एंड नॉइज़ रिमूव करने के बाद इसका साउंड कैसा हो गया। ये जो स्ट्रेट लाइन जो दिख रहा है आपको, हल्का सा पिंक दिख रहा है, ये मैं रिमूव करूँगा। कैसे, आप देख सकते हैं। अभी मैं इसको रिकॉर्ड को सेव कर देता हूँ, एक्सपोर्ट एंड ऑडियो, और इसको एक सैंपल बन करके सेव कर दूंगा। ये MP3 फॉर्मेट चाहे जिस फॉर्मेट से आप सेव कर सकते हैं, मैं MP3 फॉर्मेट में या वेव फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, मैं सेम साउंड को क्या करूँगा, मैं पहले कंप्यूटर को बताऊँगा मुझे नॉइज़ कौन सा है। तो ये फर्स्ट स्टार्टिंग पार्टिकल से 5 सेकंड मैंने कुछ नहीं बोला था, ये नॉइज़ है, मुझे इसको रिमूव करना है। मैंने ये नॉइज़ पार्ट सेलेक्ट किया, देन इफेक्ट्स एंड नॉइज़ रिडक्शन। इसमें क्या करना है, गेट नॉइज़ प्रोफाइल। अब ये इस प्रोफाइल को जांच लेगा कि ये मेरा ये है, नॉइज़ है। अब मैं क्या करूँगा, सारा साउंड को सिलेक्ट करूँगा, अगेन उस ऑप्शन में जाऊँगा नॉइज़ रिडक्शन में, और यहाँ पे ये करूँगा। यहाँ पे आप नॉइज़ लेवल कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं प्रेफर करूँगा करने के लिए। अब आप देख सकते हैं कि जो मेरा नॉइज़ था वो ये परफेक्ट स्ट्रेट लाइन बन गया है। ठीक है, इससे ये पता चलता है कि मैं जितना भी नॉइज़ था वो रिमूव हो गया। इसको मैं सैम्पल 1 नाम से सेव करता हूँ या सैम्पल 2 नाम से सेव करता हूँ। ठीक है, कि मैं सैम्पल डिफरेंट है ये उसका, तो यहाँ पे मैं इसको सैम्पल 2 नाम के सेव कर देता हूँ। ठीक है, अब मैं दोनों का टेक डेमो देखता हूँ, आपको देखता हूँ। प्रेफर करूँगा आप हेडफोन यूज़ करें ताकि आपको बेस्ट रिजल्ट मिले। चलिए इसको मैं सेव करता हूँ और प्ले करता हूँ। सो सबसे पहला ऑडियो आएगा मेरा सैम्पल 1 का, जिसमें नॉइज़ है। हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक। मेरा नाम है शशि और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल गैजेट फ्रीक में। सैम्पल 2 नॉइज़ रिड्यूस्ड। हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक।
मेरा नाम है शशि और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube चैनल गैजेट फ्रीक में। आपको ये अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक एंड शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।